दोस्तों हम आपसे कहें कि मरने वाली दुनिया में कुछ ऐसे जीव हैं जो अमर हैं। जी हाँ, जो नंबर 1 पे है प्लेनेरियम फ्लैटवर्म। यह एक पानी में रहने वाला जीव है जो कभी नहीं मरता, क्योंकि इसके शरीर के पार्ट को हम लोग अगर 6 पार्ट में कर दे तो उसमें नया 6 प्लेनेरियम फ्लैटवर्म हो जाएगा। जी हाँ, और यह इसी कारण से अमर है। केवल यह तभी मर सकता है जब कोई इसे जीव खा जाए। और जो नंबर 2 पे है लंग्स फिश। यह मछली इसलिए अमर है क्योंकि यह पानी में भी और जमीन पे भी रह सकती है। इसलिए क्योंकि पानी सूख जाता है तो यह जमीन के अंदर जाके एक ऐसी तरल पदार्थ का परिवहन करती है जिससे यह सालों तक सोए रह सकती है, और जब तक बारिश ना हो तब तक यह उठ नहीं सकती, और इसी कारण से यह मरने वाली दुनिया में अमर है। दोस्तों हम लोगों के पास ऐसी शक्ति होती तो हम लोग क्या करते? कमेंट में बताइए।